जी हाँ दोस्तों, तो आज हम बात करेंगे यूरेका फॉर्ब्स वैक्यूम क्लीनर के बारे में। ठीक है, एक्चुअली वो यूरेका फॉर्ब्स का बहुत सारा डिफरेंट टाइप का वैक्यूम क्लीनर आता है, तो आज हम इस बारे में बात करेंगे, इस मशीन के बारे में। ठीक है, ये जो है सामने से जो है देखो ऐसा घुमाओगे तो ये डिस्कनेक्ट हो जाएगा, तो ये ऐसे घुमा के ऐसा लगा रहेगा, बस बाद में आप इसको यूज़ कर सकते हैं। और यहाँ पर कुछ ये हाई प्रेशर लो प्रेशर कुछ तो गेज दिया हुआ है, हम अभी चला के देखेंगे कि ये वाला जो सिस्टम है सबसे पहले लो है, ये मीडियम है और ये हाई है, देखेंगे इससे क्या काम होता है। और यहाँ से जो है वो एयर अंदर जाता है, ये देख सकते हैं, यहाँ से एयर अंदर जाता है, इनपुट है वो। हम अभी देखेंगे आगे क्या है। ये देखो आगे एक बटन दिया हुआ है, ये बटन है, जब इसको हम प्रेस करेंगे ऐसा तो ये खुल के बाहर आ जाएगा। ठीक है,